एक वीडियो बनाएं जिसमें शहर में बाढ़ का पानी बह रहा है। नाव के चालक दल ने बाढ़ से प्रभावित लोगों की मदद करने के लिए शहर की गलियों में अपनी नाव चलाते हुए दिखाया गया है। बाढ़ से प्रभावित निवासियों को बचाने के लिए मदद का इंतजार करते हुए उनके छतों पर जमा हुए लोगों की तस्वीरें हैं। समुदाय के केंद्र में लोगों को राहत शिविर में बैठा हुआ दिखाया गया है, जहां खाद्य और आपूर्ति वितरित की जा रही है।